दोस्तों मैं एक आज मूली रोड स्टेशन के बीच में खड़ा हूं और यहाँ में आज दिख रहा है रेल पटरियाँ। जी हाँ दोस्तों, ये भार खाना है, यानी कि लोडिंग ट्रेन है जो रेल पटरियाँ लेकर जा रही है। आप देख रहे हैं यहाँ अपनी स्क्रीन पर ये रेल पटरियाँ हैं। ये आगे जाके कुछ इस तरह से इसकी जो अरेंजमेंट करेंगे कि ऑटोमेटिकली वो अपने आप को ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाएगी। ये चार यहाँ आप जो देख रहे हैं वो चार है, चार पटरी आपको दिखाई दे रही है, लेकिन मैं यहाँ आपको गिनती करके दिखाता हूँ कि ये कम से कम यहाँ से कितनी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 पटरियाँ एक साथ खड़ी हुई है। ऊपर दोनों नीचे मिलकर 4 यानी कि 14 यानी कि 56 पटरियाँ अभी इसमें जा रही है। और यह ट्रेन यहाँ पर बीच में खड़ी हुई है, आप यहाँ देख रहे हैं। काफ़ी अजीब ट्रेन है ये, काफ़ी उसमें भी लोडिंग भी होता है, काफ़ी लोडिंग भी बहुत ज़्यादा होता है ताकि अच्छे से अच्छी तरह से उसका मेंटेन हो सके। दोस्तों दूसरी मैं बात ये करना चाहता हूँ कि ये पटरी कितनी लंबी है, किस तरह से उसको उतारते हैं। तो इसकी बात करें तो ये ऑटोमेटिक मशीन होता है जो अपने आप को एक मशीन से लगाकर वो खींच लेता है। बाद में वो ऑटोमेटिकली शुरू हो जाता है अंदर उतरना। आप देख रहे हैं वहाँ पर एंड है, लास्ट में आप देखिए वहाँ पर एंड है। और यहाँ सामने आगे भी जब आप देखते हैं तो वहाँ एक इंजन पड़ा हुआ है, आप देख रहे हैं। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। मेरा फॉरेक्स जूम कंप्लीट हो गया है। और जब सामने देख रहे हैं लास्ट पे वो जो सिग्नल दिख रहा है उसके बगल में आप देख रहे हैं यहाँ इंजन पड़ा हुआ है। ये इंजन उसकी ही कमाल है, उसके लिए ही बना हुआ है। ये काफ़ी अच्छी से अच्छी अरेंजमेंट की गई है यहाँ पर जो आप देख रहे हैं। तो दोस्तों बस मुझे दिखाने का सिर्फ इतना ही उम्मीद थी कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।